ये बोर्ड की तरफ से एयरडॉप्स के एक अनप्लग अनलीश अनबिंड 75 आवर्स का बैटरी बैकअप है। 13 mm बोर्ड सिग्नेचर साउंड ड्राइवर्स है। 20 मोड देखने को मिलता है आपको इसमें। 60 मिनट्स 5x जो है चार्ज मिलता है। क्रिस्टल क्लियर टेक्नोलॉजी है। टाइप सी इंटरफेस, वाटर प्रूफ, ब्लूटूथ 5.3